हेलो गाइस, तो मेरा नाम है नमिता और ये हमारी पहली न्यू व्लॉग वीडियो है और हम यहाँ पिकनिक मनाने आए हैं। इन लोग भी हमारे साथ ही आए हैं, हम लोग बहुत लोग आए हैं और ये हमारी पहली वीडियो है, तो हम लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हैं और नर्वस भी हैं। बट आप लोग बताना कैसा लगा वीडियो। वीडियो को आप खुद ही देख लीजिए। उसके बाद हम चले गए मंदिर दर्शन के लिए, जो मंदिर काफ़ी बड़ा और सुंदर है। सामने में ही बहुत ही बड़ा घंटी लगा हुआ है, जिससे जाकर श्रद्धालु लोग अपनी एंट्री करते हैं। ये मंदिर बहुत ही सुंदर है। पेड़ सारी नारियल और इस मंदिर के बीच में औरधरा का पेड़ है, जहाँ पे बैठकर बाबा जी ने ध्यान लगाया था। ये इसी पेड़ के जस्ट सामने ही मेन मंदिर है और ये मंदिर काफ़ी सुंदर है। इस मंदिर में और फिर मंदिर के दर्शन उसके बाद हम चरण कुंड देखने चले गए। ये बहुत ही बड़ा कुंड है। उसके बाद हम अमृत कुंड गए। ये अमृत कुंड का रास्ता वहीं से 1/2 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। अमृत कुंड भी बहुत ही बड़ा मंदिर है। उसके जस्ट बगल में ही एक मंदिर है। कहते हैं यहाँ शेर पानी पीने आते हैं रात में डेली। उसके बाद एंट्री गेट गिरौदपुरी का ये है, आप देख सकते हैं रात में। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू, फॉलो फॉर मोर।